तो आप ये जो देख रहे हैं इसको ऊपर करेंगे तो आपका मशीन घना होगा, छोटा होते रहेगा सिलाई। और इसको इस तरह से ऊपर करके मान लीजिए आपका सिलाई घना हो गया, तब इसको टाइट कर दें। अगर इसका सिलाई बड़ा करना है तो अब इस तरह से लूज करके अब यहाँ पे टाइट कर देंगे। इसे टाइट कर दीजिएगा, स्क्रू है तो आपका टाइट हो जाएगा। तो इसी तरह से आप मशीन का बड़ा सिलाई कर सकते हैं। और अभी ब्रांड न्यू है इसलिए इसका प्रॉब्लम नहीं हो रहा है, लेकिन जो भी प्रॉब्लम होगा आप कमेंट करिएगा। ऐसे तो मैं रोज़ाना वीडियो डालते रहता हूँ, शॉर्ट वीडियो, बहुत सारा मशीन का वीडियो डाला हुआ है।